हेलो गाइस। अपने एटीएम में ऐसी तो जरूर देखा होगा, पर कभी आपने सोचा कि एटीएम ऐसी क्यों लगा होता है? जो आपने सोचा होगा कि ये हमें ठंडी हवा महसूस करने के लिए लगा होता है। अगर आप भी ऐसे सोचते हो तो आप गलत हो। तो पिछले वीडियो की तरह आज भी कुछ अलग सिखाएंगे, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब करो दे। तो एटीएम में एसी हमको ठंडी हवा महसूस करने के लिए नहीं लगा होता। बिल्कुल, एटीएम को ठंडी हवा महसूस करने के लिए लगा होता है, क्योंकि एटीएम दिन भर अलग अलग बैंक के सर्वर से कनेक्ट होता रहता है और डाटा ट्रांसफर करता है। ये काम करने के कारण मशीन बहुत ज्यादा हिट हो जाती है। इसीलिए मशीन को ठंडा बनाए रखने के लिए एटीएम रूम में एसी लगाया जाता है।